हेलो दोस्तों, हमारे चैनल अहद ऑटो लाइन्स के अंदर आप लोगों का स्वागत है। और हम लोगों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो आगे देखते हैं। दोस्तों, ये इस लेवल तक कोई कार इस्तेमाल की जाती है क्या? ये देखिए कार की कंडीशन। हाँ, कार जो है दोस्तों, ये हमारी अज़मत ज़ाहिर करता है कि हम किस अजीम व शान चीज़ों में से आते हैं। अब वो BMW हो, मर्सिडीज़ बेंज हो, या मारुति सुजुकी की हो, या महिंद्रा की हो, या कंपनी टाटा की हो, ये तो अज़मत वाली चीज़ है। हाँ, तो इस चीज़ का ख्याल रखें और अपनी गाड़ी को मेंटेन रखें। थैंक यू वेरी मच। और हमसे जुड़ने के लिए पूरा वीडियो देखें और इन्जॉय कीजिए।
तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो देखकर आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा और बहुत इन्जॉय किया होगा आप लोगों ने। इस वीडियो से जुड़ने के लिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ये आपसे रिक्वेस्ट है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।